Hello dear all students, welcome back to my YouTube channel with a new tutorial, with a new video. And today's our topic which I'm going to explain you is from the Maharashtra State Board syllabus, unit number 6, plant water relation. और आज हम जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं उसका नाम है ascent of sap. तो आपने आई थिंक सो 10th स्टैंडर्ड में ascent of sap पढ़ा होगा, लेकिन इतना डिटेल में नहीं पढ़ा होगा, काफी छोटी सी कंसेप्ट थी 10th स्टैंडर्ड में. आज हम काफी डिटेल में इसे एक्सप्लोर करने वाले हैं. तो चलिए स्टार्ट करते हैं. एसेंट ऑफ सैप. तो सबसे पहले एसेंट ऑफ सैप का मतलब क्या होता है, इसे डिटेल में समझाने के लिए मैं आपको कुछ थियरी एक्सप्लेन करूंगा. फॉर एग्जांपल, वी हैव अ ट्री फ्रंट ऑफ अस. यस, इंस्टेड ऑफ दैट आई शुड ड्रॉ हियर. So we have a tree front of us. Just imagine this one is one branch and this is the leaf of branch. Okay? And this one is stem. This one is branch. This one is stalk of leaf, we call petiole. And this one is leaf. Okay guys? And here we goes roots of plant. So this one is roots. So we have a basic typical tree which I'm going to explain you ascent of sap. In this topic I will explain you four important things. Like first of all I'll teach you what is meant by ascent of sap, introduction to the topic. Then I'll teach you what is meant by root pressure. Then I'll teach you what is meant by guttation. Then I'll teach you cohesion tension theory, which is the very famous theory to explain ascent of sap or translocation of a water. And fourth topic I'll explain you what is a transpiration pool. तो ये चारों के चारों चीजें मैं आपको पढ़ाऊंगा, जो कि root pressure, guttation, translocation theory, जैसे हम कहते हैं cohesion tension theory और transpiration pool. तो ये चार चीजें मैं आपको पढ़ाऊंगा. तो ascent of sap को हम extra क्या कहते हैं, ascent of sap को हम ट्रांसलोकेशन ऑफ वॉटर भी कहते हैं, और इसी कंसेप्ट को हम कहते हैं एसेंट ऑफ सैप. आइए चलिए डिटेल में देखते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल, वॉटर प्रेजेंट इन द प्लांट बॉडी. यस, प्लांट बॉडी से पहले एक्चुअली सॉइल में. Water present in the soil is always in the form of a weak solution. Water present in the soil is always in the form of a weak solution. What is meant by weak solution, guys? Water present in the plant body is always in the weak solution. What is weak solution? Weak solution means water plus minerals. Water plus mineral, this is called weak solution, and water plus mineral together it is called a sap. पहले आप sap का मतलब समझ जाओगे तो आपको ascent of sap easy समझेगा. ठीक, clearly मैं कहता हूँ, water present in the soil is always in the weak solution, and this weak solution means water plus mineral, और water plus mineral को हम क्या कहते हैं, sap. तो अब मैं इसको थोड़ी अलग तरह से समझाता हूँ. Water present in the soil is always in the weak solution of a sap. So what is meant by sap? Sap means water plus mineral. तो soil में जहां पे plant के root होते हैं, उस soil में जितना भी पानी होता है वो पूरा का पूरा पानी sap form में होता है, और sap का मतलब होता है water plus mineral. और अब ascent of sap का मतलब क्या होता है, ये देखिए मैं definition लिखता हूँ. मूमेंट, आप ऐसे भी कह सकते हो, अपवर्ड मतलब ऊपर की तरफ, अपवर्ड मूमेंट ऑफ सैप. अपवर्ड मूमेंट ऑफ सैप, सैप मीन्स वॉटर प्लस मिनरल. ओके, अपवर्ड मूमेंट ऑफ अ सैप मीन्स वॉटर प्लस मिनरल फ्रॉम रूट टू एरियल parts of plant body
against force of gravity. This is called ascent of sap, also called as a translocation of water. ये देखिए, ascent of sap का मतलब क्या होता है? The upward movement. क्या है ये? ये है upward movement. Upward movement मतलब ऊपर की तरफ. Upward movement of a sap. Sap means water plus mineral. Upward movement of a sap from root to the aerial parts. Aerial parts मतलब ऊपर के parts. Upward movement of a sap means upward movement of a water plus mineral from root to the aerial parts of a plant body against force of gravity. अब ये चीज देखो, मैं ऊपर से छोड़ रहा हूं तो नीचे जा रही है, ठीक है? मैं नीचे से अगर ऊपर फेंकूंगा तो भी आएगी वो नीचे ही ना, क्योंकि नीचे क्या है, नीचे की तरफ ग्रेविटी है. कोई भी चीज को अगर हम ऊपर की तरफ फेंकते हैं तो वो नीचे ही आती है, जस्ट बिकॉज उसके अंदर ग्रेविटी है. हाँ, अगर वो ग्रेविटी के बाहर चली जाती है, स्पेस में चली जाती है, तो बात अलग है. लेकिन कोई भी चीज को अगर हम नॉर्मल एरिया में फेंकते हैं तो वो नीचे की तरफ ही आती है. लेकिन ये वाटर ऐसा है जो रूट से ऊपर की तरफ जाता है, उसे ग्रेविटी नीचे की तरफ खींचती है, फिर भी वो सैप नीचे की तरफ नहीं आता है. तो इस प्रकार की सैप की ऊपर की तरफ मूवमेंट जो होती है, रूट से लेके ऊपर के पार्ट्स तक, इसे हम कहते हैं ट्रांसलोकेशन ऑफ वाटर या तो एसेंट ऑफ सैप. मूवमेंट ऑफ वाटर प्लस मिनरल मीन्स मूवमेंट ऑफ अ सैप फ्रॉम रूट टू द एरियल पार्ट्स ऑफ अ प्लांट बॉडी, दिस इज कॉल्ड एसेंट ऑफ सैप, ऑल्सो नोन एज अ ट्रांसलोकेशन ऑफ वाटर. फिर से एक बार समझ लीजिए, वाटर प्रेजेंट इन दिस सॉइल इज ऑलवेज इन द फॉर्म ऑफ अ वीक सॉल्यूशन ऑफ अ सैप. सैप मींस वाटर प्लस मिनरल. ये फिट कर लीजिए माइंड में, वाटर प्लस मिनरल इज इक्वल टू सैप. हम जो नारियल पानी पीते हैं ना, वाटर प्लस मिनरल, हम सैप पीते हैं, एक प्रकार का सॉल्यूशन पीते हैं, विच इज गुड फॉर अवर हेल्थ. सो वाटर प्रेजेंट इन द सॉइल बॉडी, वाटर प्रेजेंट इन द सॉइल इज ऑलवेज इन द फॉर्म ऑफ अ वीक सॉल्यूशन ऑफ सैप मीन्स वाटर प्लस मिनरल. सो मूवमेंट ऑफ अ दिस सैप मीन्स मूवमेंट ऑफ अ वाटर एंड मिनरल फ्रॉम रूट टू द एरियल पार्ट्स ऑफ प्लांट बॉडी अगेंस्ट फोर्स ऑफ ग्रेविटी, दिस इज कॉल्ड एसेंट ऑफ सैप. अगेंस्ट फोर्स ऑफ ग्रेविटी, दिस इज नोन एज एसेंट ऑफ सैप. अब हम बेसिकली ये चार कंसेप्ट समझने वाले. आपके माइंड में आई होप सो मैंने एसेंट ऑफ सैप क्लियरली एस्टेब्लिश कर दिया हुआ है. एसेंट ऑफ सैप आपके माइंड में आप क्लियरली हो गया है. तो अब हम पढ़ने वाले हैं कि ट्रांसलोकेशन वाटर और एसेंट ऑफ सैप के चार अलग अलग टॉपिक. सो पहले मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं रूट प्रेशर. तो पहले रूट प्रेशर की डेफिनेशन समझ लीजिए, उसके बाद हम उसे डिटेल में एक्सप्लोर करते हैं. तो ये देखिए, कंटिन्यूअस फ्लो ऑफ वॉटर इन प्लांट बॉडी, द कंटिन्यूअस फ्लो ऑफ अ वॉटर इन अ प्लांट बॉडी जनरेट्स हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर. This pressure, in root creates root pressure. This pressure in root creates root pressure. अब यहां पर definition समझ लीजिए आप. The continuous flow of water in plant body. अब continuous flow कैसे होता है देखिए. Now this is a leaf, ठीक है? Inside the leaf, there will be some opening. This opening will be called stomata. Correct? आपको transpiration concept पता होगी. Transpiration मतलब इसके बाद का हमारा जो next topic होगा, या तो उसके next level का जो topic होगा, हम transpiration देखेंगे. तो transpiration क्या होता है? Transpiration is nothing but the evaporation of a water in the form of a water vapor through एरियल पार्ट्स ऑफ प्लांट बॉडी और यू कैन से स्टोमेटा ऑफ लीफ. ट्रांसपिरेशन का मतलब होता है जब स्टोमेटा, लीफ के स्टोमेटा में से पानी वाटर के फॉर्म में बाहर उड़ जाता है, वाटर के फॉर्म में बाहर निकलता है, उसे हम कहते हैं ट्रांसपिरेशन. अब आप ये सोचो, अगर वाटर स्टोमेटा में से, लीफ के स्टोमेटा में से बाहर जाएगा तो वाटर कहां से आएगा? लीफ में से आएगा. और लीफ वाटर कहां से एब्सॉर्ब करेगी? पीटियोल में से. पीटियोल कहां से वाटर एब्सॉर्ब करेंगे? ब्रांच में से. ब्रांच में वाटर कहां से आएगा? स्टेम में से. और स्टेम में से वाटर कहां से आएगा? रूट में से. मतलब इसका मतलब क्लियर है
कि कंटिन्यूअसली रूट से लेके लीफ तक वाटर कंटिन्यू फ्लो होता ही रहता है, और इस कंटिन्यूअस फ्लो को हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर, कंटिन्यूअस फ्लो ऑफ वाटर। नो डाउट मुझे आपको रूट प्रेशर समझाना है, मैं वहां तक आ रहा हूं, पहले सुन लीजिए। कंटिन्यूअस फ्लो ऑफ वाटर इन द प्लांट बॉडी इज कॉल्ड हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर, मींस कंटिन्यूअस फ्लो ऑफ वाटर फ्रॉम रूट टू द स्टेम, स्टेम टू द ब्रांच, ब्रांच टू द पीटियोल, पीटियोल टू द लीफ, एंड लीफ टू द स्टोमेटा, स्टोमेटा टू द एटमॉस्फेयर। सो कंटिन्यूअस फ्लो ऑफ वाटर फ्रॉम रूट टू द स्टोमेटा ऑफ लीफ इज जनरेटिंग hydrostatic pressure. Why we are calling it as a hydrostatic pressure? Hydro means water, pressure means pressure. Pressure generated due to the flow of water is called hydrostatic pressure. लेकिन ये pressure जब root के ऊपर आता है तो उसे हम क्या कहते हैं, root pressure. ये देखिए यहां पे देखिए आप stomata, stomata is removing the water. Stomata is absorbing water from leaf. Leaf is absorbing water from the petiole. Petiole is absorbing water from the branch. Branch is absorbing water from the stem, and stem is creating a pressure on the root that give me a water. So stem water mein, stem root mein se absorb karti hai water ko. So jaise root apna water stem mein bhejte hain, fir root jameen mein se water absorb karte hain. To continuously pressure agar hum dekhe to kahan pe generate hota hai, root ke upar generate hota hai, kyunki stomata ka jo water ka supply hai wo to leaf mein se pura hota hai. Leaf ka water ka supply, petiole, petiole ka stem, branch, branch ka stem aur stem ka root. Lekin main sabse zyada pressure kahan create hota hai, root pe, kyunki root ko water kahan se absorb karna hai, soil mein se absorb karna hai. So this pressure created inside the root is called root pressure. Fir se ek baar sun lijiye, continuous flow of water generates a pressure in the plant body. This pressure is called hydrostatic pressure. But this pressure created on the root, this pressure is called root pressure. Continuous flow of water generates a pressure in the plant body. This pressure is called actually hydrostatic pressure. But this pressure created in the root also, this pressure is called root pressure. I would like to tell you guys, जैसे हम blood pressure measure करते हैं, ठीक है? Blood pressure हम यहाँ से, अगर हम blood pressure measure कर रहे हैं, तो हम sphygmomanometer use करते हैं, तो sphygmomanometer का यहाँ पे belt लगाते हैं, फिर sphygmomanometer में हम air blow करते हैं, फिर मतलब meter में मतलब जो calf belt होता है, उसके अंदर हम air blow करते हैं, तो वो air यहाँ पे pressure create करती है, और यहाँ पे हमारी जो artery है, उस artery में क्या flow होता है? Blood. तो वो ब्लड के अंदर कितना प्रेशर है वो हम डिटरमाइन कर सकते हैं. सेम वे ब्लड प्रेशर को डिटरमाइन करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं? स्पिग्मोमैनोमीटर. सेम वे यहां पे अगर हमें रूट प्रेशर डिटरमाइन करना है तो हम कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज करेंगे? हम इंस्ट्रूमेंट यूज करेंगे मैनोमीटर. विच वन? मैनोमीटर. मैनोमीटर इज अ इंस्ट्रूमेंट विच इज यूज टू डिटरमाइन रूट प्रेशर. मैनोमीटर इज अ इंस्ट्रूमेंट विच इज यूज टू डिटरमाइन रूट प्रेशर. और ये कैसे डिटरमाइन करते हैं? सॉइल से कुछ सेंटीमीटर ऊपर अगर हम यहाँ पे एक इंस्ट्रूमेंट लगा दें, जिस इंस्ट्रूमेंट को हम कहते हैं मैनोमीटर, तो हम इजीली रूट प्रेशर कैलकुलेट कर सकते हैं. इफ यू प्लेस एन मैनोमीटर इंस्ट्रूमेंट विच इज यूज टू डिटरमाइन रूट प्रेशर जस्ट अबाउ फ्यू सेंटीमीटर फ्रॉम द सॉइल लेयर, बट इट इज नॉट अवेलेबल फॉर द एवरी प्लांट. फॉर एग्जाम्पल, देर इज अ बनियन ट्री, देर इज अ बिग गर्थ, सो यू कैन नॉट पुट द, are you getting guys? हम ह्यूमन में कोई ज्यादा फैटी क्यों ना हो, 150 किलो, 150 केजी का क्यों ना हो, 120 केजी का क्यों ना हो, उसका हाथ ऐसा थोड़ा बड़ा होगा, लेकिन हम उसे स्पिग्मोमैनोमीटर का जो काफ है उसे हम टाइट करके ब्लड प्रेशर डिटरमाइन कर सकते हैं. लेकिन आपको अगर रूट प्रेशर डिटरमाइन करना हो तो प्लांट की जो गर्थ है वो छोटी होनी चाहिए. तो पूरे प्लांट के ऊपर अगर हम पूरे प्लांट की गर्थ के ऊपर अगर हम मैनोमीटर हम लगा देते हैं तो हम रूट प्रेशर डिटरमाइन कर सकते हैं. अगर आप सोइल के कुछ ऊपर से मतलब कुछ सेंटीमीटर ऊपर से यहाँ पे अगर बेसिक थोड़ा सा कट कर देते हो तो यहाँ से कुछ लिक्विड बाहर आएगा. दैट लिक्विड इज कॉल्ड एक्सुडेशन, एंड इन केस ऑफ ह्यूमन बीइंग और एनिमल वी आल्सो कॉल्ड इट एज अ ब्लीडिंग. सो हियर अनदर वर्ड इज आल्सो कॉल्ड आल्सो गिवन दैट इज अ ब्लीडिंग, बट अकॉर्डिंग टू मी इन अ बॉटनी ब्लीडिंग वर्ड इज नॉट सुटेबल. अगर हम यहाँ पे हमारे स्किन पे कट करते हैं तो ब्लीडिंग होगी, ठीक है? सेम वे अगर हम सोयल के कुछ लेयर ऊपर से यहाँ से कट करते हैं तो यहाँ से एक लिक्विड बाहर आएगा.
उसे हम कहेंगे एक्सुडेशन। उस लिक्विड को हम एक्सुडेशन नहीं कहते हैं, उस प्रोसेस को हम कहते हैं एक्सुडेशन, विच इज ऑल्सो कॉल्ड एज अ ब्लीडिंग। बट एक्चुअली ब्लीडिंग वर्ड इज नॉट सुटेबल इन टू द प्लांट, सो दिस टॉपिक इज कॉल्ड रूट प्रेशर। 350 एटमोस्फियर इज रिक्वायर्ड, 350 एटमोस्फियर एयर इज कंटिन्यूअस रिक्वायर्ड फॉर द कंटिन्यूएशन फ्लो ऑफ अ वॉटर टू जनरेट रूट प्रेशर। आई होप आपको क्लियरली समझ गया होगा। Continuous flow of water generates a pressure in the plant body called hydrostatic pressure. पूरे plant में hydrostatic pressure, but inside the root, this pressure is called root pressure. So this topic was about root pressure. चलिए next topic की तरफ आगे बढ़ते हैं. That's what guttation. I'll tell you. To explain guttation, I have to explain you transpiration first. But transpiration is a big topic, so I'll not explain you transpiration complete. But I'll give you one common concept about transpiration. Just to explain you guttation, you know there are some topics in which if you want to explain one topic, you have to explain the relative topic likewise. So I'll tell you, transpiration. And here I'll tell you guttation. Actually our main topic in this lecture is about guttation, not the transpiration. So let's start. See, this is our leaf. Lower surface of leaf have stomata and on the upper surface of leaf we have small organelle called hydrothora, which is also called choke gland. I'll tell you why it is. Pehle dono ka matlab samajh lijiye. Transpiration is nothing but the evaporation of a water. Transpiration is nothing but the evaporation of a water in the form of a water vapor. Transpiration is nothing but the evaporation of a water in the form of water vapor through aerial parts of body, through aerial parts of a plant body, or you can say through stomata of a leaf. It is called transpiration. Now aerial parts bhi keh sakte, aerial matlab upar ke, kyunki transpiration क्यूटिकुलर ट्रांसपरेशन भी होता है, लेंटिकुलर भी होता है, लेकिन 90% वाटर इवोपरेट होते हैं वो ट्रांसपरेशन से होते हैं, तो हम डायरेक्ट स्टोमेटा भी कह सकते हैं। सो जनरली इवोपरेशन ऑफ अ वाटर इन द फॉर्म ऑफ वाटर वेपर थ्रू स्टोमेटा ऑफ लीफ इज कॉल्ड ट्रांसपरेशन। अगर प्लांट में, प्लांट के लीफ के स्टोमेटा में से वाटर बाहर वेपर के फॉर्म में बाहर निकलता है, कौन से फॉर्म में, अगर प्लांट के वेपर के फॉर्म में बाहर निकलता है तो उसे हम कहेंगे ट्रांसपिरेशन। लेकिन अगर यही वाटर ड्रॉप के फॉर्म में बाहर निकलता है तो उसे हम क्या कहेंगे, उसे हम कहेंगे गटेशन। सो व्हाट इज मीन बाय गटेशन, इवोपरेशन ऑफ अ वाटर। हाँ ये देखिए, इवोपरेशन ऑफ अ वाटर इन द फॉर्म ऑफ वाटर वेपर इज ट्रांसपिरेशन, इवोपरेशन ऑफ अ वाटर इन द फॉर्म ऑफ water drop, it is called guttation. Evaporation of water in the form of water vapor through stomata of leaf, it is called transpiration. Evaporation of water in the form of water drop through hydrothora of leaf, it is called guttation. अगर water vapor form में stomata में से बाहर निकलता है तो उसे हम कहते हैं transpiration, और अगर water drop form में hydrothora नाम के organ से बाहर निकलता है तो उसे हम कहेंगे guttation. Transpiration always takes place through stomata of leaf in the form of vapor. Guttation always takes place through hydrothora of leaf in the drop form. Stomata are located at the bottom portion of a leaf and hydrothora are located at the upper portion of a leaf. Always remember, maximum plant mein transpiration hi hota hai, guttation usually nahi hota hai. Main aapko bata dun, ye dekhiye. Iska relation hai na hamare human being se bhi hai, main aapko bata dun. Relation matlab example matching. अगर आप कंटिन्यूअसली पानी पीते रहे हो, ज्यादा से ज्यादा 5-6 लीटर 7 लीटर है, तो आप कंटिन्यूएशन यूरिनेशन को भी जाना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप पानी पीते हो तो आपको एक्सक्रिएशन यूरिनेशन तो होगी, ठीक है। लेकिन यही अगर आप बारिश मतलब ठंडियों की सीजन में, विंटर सीजन में ज्यादा पानी पीते हो तो आपको यूरिनेशन और ज्यादा होगी, लेकिन अगर आप समर सीजन में ज्यादा पानी पीते हो तो यूरिनेशन कम होगी, क्योंकि आपको पसीना भी आएगा, पर्सपायरेशन से भी पानी उड़ जाएगा। सेम लॉजिक ऐसा होता है कि प्लांट तो कंटिन्यूअसली नीचे से वाटर एब्जॉर्ब करते ही रहते हैं, ठीक है। तो समर सीजन में स्टोमेटा ज्यादा ओपन होते हैं और वाटर को इवोपरेट करते हैं, यस, मतलब समर सीजन में ट्रांसपिरेशन काफी ज्यादा होते हैं, लेकिन विंटर सीजन में ट्रांसपिरेशन का रेट थोड़ा कम हो जाता है।
रेनी सीजन में ट्रांसपेरेशन का रेट थोड़ा कम हो जाता है। कुछ कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जो शेडी प्लांट होते हैं, शेडी मतलब छाया में होते हैं, छांव में होते हैं, और वहां पे समर इतनी नहीं पहुंचती, जैसे फर्न प्लांट, तो उनके अंदर हाइडल फोल्ड के थ्रू गटेशन होता है। मतलब अगर प्लांट वाटर एब्जॉर्ब कर रहा है तो उनको बाहर तो इवोपरेट करना ही है। अगर ट्रांसपेरेशन नहीं हो रहा है, अगर वेपर से नहीं निकल रहा है, स्टोमेटा से निकल रहा है, नहीं निकल रहा है वेपर फॉर्म में, तो हाइडल फोल्ड से निकलेगा, ड्रॉप फॉर्म में निकलेगा, लेकिन वाटर तो बाहर जाना कंपलसरी है। इफ प्लांट आर एब्जॉर्बिंग वाटर थ्रू द रूट, दे हैज टू इवोपरेट द वाटर आउटसाइड। Either if transpiration is possible, then it will be in the form of vapor through stomata. If transpiration is not possible, then it will be in the drop, in the form of drop through the hydrothorax. But water has to be evaporate out, either vapor or either drop. तो clear हो गया? एक और चीज याद रखिए, gutation generally takes place at a night period of time. Transpiration takes place at daytime. Gutation takes place in a case when transpiration is very low or no. Transpiration generally does not take place in the winter, means transpiration becomes very low in the winter and rainy period, but more in summer season. Gutation is very very less in the summer season and it is more in the winter and rainy season. And gutation also takes place at a night period of time. Gutation takes place through the hydrothorax, which is also called chalk gland. Why I'll tell you. गटेशन में से जो ड्रॉप फॉर्म में बाहर लिक्विड निकलता है, दैट लिक्विड हैव बेसिकली फैट, ठीक है? अब फैट आप कह लो, या तो उसमें ऐसा एक केमिकल आता है जो बेसिकली व्हाइट कलर होता है, दैट्स अ व्हाइट इन कलर। नाउ ड्यू टू द व्हाइट इन कलर एक्चुअली यहाँ पे फैट नहीं होता है। अगर हम एनिमल में कहें फैट, तो यहाँ पे क्या होता है, स्टार्च, ठीक है? तो प्लांट में कुछ ऐसा व्हाइट कलर का मटेरियल लिक्विड फॉर्म में, ड्रॉप फॉर्म में बाहर निकलता है, और अगर ये व्हाइट कलर का है तो व्हाइट कलर हम किससे कंपेयर करेंगे, चॉक से। इसके लिए हाइड्रोथॉर्ड को चॉक ग्लैंड भी कहा गया है। होप सो अब आपके माइंड में ये क्लियर हो गया हो। तो अब हम चलते हैं थर्ड टॉपिक की तरफ, मतलब इसी टॉपिक में हम तीसरा सब टॉपिक देखते हैं, दैट इज अ कोहेजन टेंशन थियरी। सो गाइस, to explain translocation of water or ascent of sap, several theory has been put forward. Transpiration, ascent of sap, या तो translocation of water को explain करने के लिए काफी सारी theory scientists ने explain की हुई है, लेकिन सबसे famous theory जो है वो है cohesion tension theory. A famous theory, a very famous theory to explain translocation of water or ascent of sap is nothing but the cohesion tension theory, which was explained by the two scientists called Dixon and Jolly. So Dixon and Jolly has explained the theory called cohesion tension theory. इसमें हमें दो चीज देखनी है, एक concept देखनी है, what is meant by cohesion. And second thing we have to discuss, what is meant by adhesion. Cohesion tension theory explained two different words, cohesion and adhesion. So what is meant by cohesion? Attraction between similar molecule is called cohesion. For example, attraction between oxygen and hydrogen, which makes water molecule. And second, adhesion. Attraction between dissimilar molecule. This is called attraction between dissimilar molecule is called adhesion. Example, water and lignified cell wall of plant. See now, to explain ascent of sap or translocation of water, several scientists has given their theory.
But famous acceptable theory up to today is a cohesion tension theory, which was explained by two scientists, Dixon and Jolly. And what this says, they have given two different concepts. What is cohesion? What is adhesion? Cohesion. Attraction between two similar molecules. Attraction between two similar molecules is called cohesion. And attraction between two dissimilar molecules is called adhesion. Now, what is a cohesion? Attraction between two similar molecules is cohesion. Like oxygen and hydrogen. How they are, you can say similar molecule to each other. Oxygen and hydrogen, both are gases. Both are lightweighted. Both are placed in same periodic table. Yes, they are having so much stronger polarity between them. They are having so much attraction power between them. So oxygen and hydrogen are nearby, similar molecule to each other, and their binding is making a one compound, that's called water. So example of cohesion is water, attraction between similar molecule. And attraction between dissimilar molecule, attraction between dissimilar molecule is called adhesion. For example, water and lignified cell wall of plant. What is lignified cell wall of plant? Jis plant ki cell wall lignin se bani hoti hai, usse hum kehte hain lignified cell wall. If a plant cell wall is made by the lignin as a chemical compound, then it is called lignified cell wall. So lignified cell wall and water. Water is a non-living material and lignified cell wall of a plant body is a living material. So living and non-living are dissimilar molecule, guys. Attraction between plant cell wall and water is an example of adhesion, because these water and lignified cell wall of plant are dissimilar molecule and oxygen and hydrogen are similar molecules. So this concept is called cohesion tension theory. तो मैंने आपको पहले ही कहा था कि इस ascent of SAP में आपको चार point पढ़ा था. पहला topic था root pressure, जो मैंने आपको explain कर दिया है. Second topic था guttation, वो भी मैंने आपको explain कर दिया. उसके साथ transpiration भी bonus में explain कर दिया. और उसके बाद cohesion tension theory, वो भी मैंने explain कर दी. अब हम बढ़ते हैं फोर्थ टॉपिक की तरफ, जिस टॉपिक को हम कहते हैं ट्रांसपिरेशन पुल. ट्रांसपिरेशन पुल, ये देखिए, व्हाट इज मीन बाय ट्रांसपिरेशन पुल. हियर पुल मीन्स प्रेशर. यस, प्रेशर जनरेटेड ड्यू टू द ट्रांसपिरेशन. मैंने आपको ये चीज पहले भी एक्सप्लेन कर दी, सिर्फ मैंने ये वर्ड्स नहीं यूज किया हुआ था. ठीक है, सी, ड्यू टू द ट्रांसपिरेशन देयर इज अ लॉस ऑफ वाटर. मैं आपको यहां पे बता रहा हूं, ड्यू टू ट्रांसपिरेशन देयर इज लॉस ऑफ water in stomata of leaf which overcome this problem by withdrawing water from leaf and generate gap of 20 atmosphere. This is 20 atmosphere. This is called ट्रांसपिरेशन पुल. ये देखिए, डेफिनेशन थोड़ी बड़ी होगी लेकिन आपको सटीक मतलब एग्जैक्टली मतलब बता रहे हैं. ये देखिए, नाउ दिस इज स्टोमेटा ऑफ लीफ. ड्यू टू द ट्रांसपिरेशन देयर इज अ लॉस ऑफ वाटर थ्रू स्टोमेटा ऑफ लीफ. यहां पे ट्रांसपिरेशन होगा और ट्रांसपिरेशन के कारण स्टोमेटा में से वाटर बाहर की तरफ निकल जाएगा. ठीक है, ड्यू टू द ट्रांसपिरेशन देयर इज अ लॉस ऑफ water in stomata of leaf which overcome from this problem. Stomata is problem में से बाहर आने के लिए क्या करेगा?
by withdrawing water from leaf. तो स्टोमेटा इस प्रॉब्लम में से बाहर आने के लिए क्या करेगा, स्टोमेटा ने वाटर को बाहर फेंक दिया है, ठीक है, स्टोमेटा ने वाटर को बाहर फेंक दिया. अब स्टोमेटा क्या करेगा, स्टोमेटा वाटर लीफ में से एब्सॉर्ब करेगा, ठीक है. तो लीफ में यहाँ पे गैप तैयार होगा, और वो गैप कितना होगा, वो गैप होगा 20 एटमोस्फियर का, और ये 20 एटमोस्फियर है ना, वो क्या है, वो एक है प्रेशर, वो एक है पुल, और इस पुल को हम कहते हैं, इस पुल को हम कहते हैं ट्रांसपिरेशन पुल. अब यहाँ पे क्या होगा, देखिए ये लीफ यहाँ पे जो गैप आ गया है, वो गैप कहाँ से वाटर एब्जॉर्ब करेंगे, वो एब्जॉर्ब करेंगे वाटर पीटियोल में से. यू कैन सी स्टोमेटा विल लॉस वाटर एंड स्टोमेटा विल एब्जॉर्ब वाटर फ्रॉम द लीफ, करेक्ट. Leaf will lose water and will absorb water from petiole. Petiole will lose water and will absorb from the branch. Branch will lose water and absorb from the stem. And stem will lose water and stem will absorb water from the root. ये देखिए, stomata जैसे water evaporate करेगा, तो उनके अंदर इतना gap हो जाएगा, और वो gap कितना होगा? वो गैप होगा 20 एटमॉस्फेयर का. तो वो 20 एटमॉस्फेयर का जो गैप है, उसे फिर से भरने के लिए स्टोमेटा लीफ में से वाटर एब्जॉर्ब करेगा. तो लीफ का वाटर स्टोमेटा में तो चले जाएगा, फिर लीफ के अंदर 20 एटमॉस्फेयर का गैप तैयार होगा. लीफ उस गैप को भरने के लिए पीटीओल में से वाटर एब्जॉर्ब करेंगे, फिर पीटीओल में 20 एटमॉस्फेयर का गैप तैयार होगा. पीटीओल ब्रांच में से एब्जॉर्ब करेंगे, ब्रांच स्टेम में से वाटर करेंगे, एब्सॉर्ब करेंगे, और स्टेम डायरेक्टली रूट में से एब्सॉर्ब करेंगे. तो मतलब स्टेम में पीटीओल का, अब ये देखो स्टोमेटा में 20 एटमॉस्फेयर, स्टोमेटा विल विड्रॉ द वाटर फ्रॉम द लीफ, स्टोमेटा विल विड्रॉ द वाटर फ्रॉम लीफ, सो लीफ विल जनरेट 20 एटमॉस्फेयर. ये देखिए, अगर मेरे पास एक पेन है, ठीक है, और अगर मेरा फ्रेंड मुझसे पेन मांगता है, तो अगर मैंने उसे पेन दे दिया, तो मेरे पास तो नहीं, तो मैं पहले दूसरे फ्रेंड से पेन मांगूंगा, ठीक है. उसने मुझे पेन दे दिया, अब उसके पास भी नहीं, तो वो तीसरे से मांगेगा, उसके पास नहीं तो फिर वो चौथे से मांगेगा. ऐसा ही होता है, स्टोमेटा वाटर इवोपरेट कर देते हैं, तो उनके अंदर 20 एटमॉस्फेयर गैप तैयार होता है. फिर स्टोमेटा लीफ में से वाटर एब्सॉर्ब करते हैं, तो लीफ में 20 एटमॉस्फेयर गैप तैयार होता है. लीफ पीटियोल में से वाटर एब्सॉर्ब करते हैं, तो पीटियोल में 20 एटमॉस्फेयर गैप तैयार होता है. और वैसे ही ये जो है प्रेशर, वो फाइनली रूट तक जाते रहता है. इस कंसेप्ट को हम कहते हैं ट्रांसपिरेशन पुल, और ट्रांसपिरेशन पुल में फिक्स होता है 20 एटमॉस्फेयर की गैप ही होती है, क्योंकि 20 एटमॉस्फेयर इज नियर अबाउट वन वेपर ऑफ अ वाटर मॉलिक्यूल विच इज इवोपरेटेड थ्रू द स्टोमेटा एंड देन विड्रॉड बाय द यू कैन से लीफ, एंड लीफ विड्रॉड बाय पीटीओल, पीटीओल विड्रॉड बाय द ब्रांच, ब्रांच विड्रॉड बाय द स्टेम, एंड स्टेम विड्रॉ दिस वाटर फ्रॉम द रूट. बट ये कंटिन्यूअसली वाटर भी फ्लो होते रहेगा, और कंटिन्यूअसली ये जो स्पेस जनरेट होता है वो भी तैयार होता रहता है, और इसे हम कहते हैं ट्रांसपिरेशन पुल. ट्रांसपिरेशन पुल को एक्सप्लेन करने के लिए एक एक्सपेरिमेंट दिया हुआ है, मतलब एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट. अगर आप एक यूटेंसिल लेते हो ग्लास का, और उसमें यहाँ पे आप वाटर भर दो, ठीक है, वाटर भर दो, और यहाँ पे आप मर्क्यूरी रख दो, मर्क्यूरी, और इस वाले प्ले ऊपर के बॉटम को आप थोड़ा ओपन कर दो, मतलब पोरस कर दो, पोरस मतलब ऊपर से छोटे छोटे होल्स होने चाहिए. तो होगा क्या, देखो यहाँ पे सनलाइट आएगा, सनलाइट आने के कारण क्या होगा, वाटर इवोपरेट हो जाएगा, तो वाटर थोड़ा थोड़ा कम होगा, तो वाटर कम होगा तो ऑब्वियसली मर्क्यूरी की जो लेवल है वो भी नीचे जाएगी. तो सेम लॉजिक क्या है, स्टोमेटा में से वाटर लॉस होता है, यहाँ पे वाटर लॉस होता है. और इस वाले एक्सपेरिमेंट को एक्सप्लेन करने के लिए हमें मर्क्यूरी एज अ इंडिकेटर यूज किया हुआ है. तो ट्रांसपिरेशन को एक्सप्लेन करने के लिए हमें एक्सपेरिमेंट किया हुआ है, और ये एक्सप्लेन हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें एसेंट ऑफ सैप या तो ट्रांसलोकेशन ऑफ वाटर एक्सप्लेन करना था. सो गाइस, दिस टॉपिक वॉज कॉल्ड एसेंट ऑफ सैप, मीन्स इवोपरेशन ऑफ, सॉरी, ascent of sap means water present in the soil is always in the sap form or weak solution, which means water plus mineral. So movement of a sap from root to the aerial parts of plant body is called ascent of sap. In this topic I taught you root pressure, means continuous flow of water generates a pressure in plant body, but this pressure is called hydrostatic pressure, but this pressure is created in the root, this is called root pressure. Then I explained you guttation, evaporation of water in the form of water drop through the hydathod of leaf, it is located at the bottom.
sorry, topmost part of leaf, it is called guttation. Then I explained you cohesion tension theory, which was explained by Dixon and Joly. Cohesion, attraction between similar molecules like oxygen and hydrogen, which makes a water, and attraction between dissimilar molecules is called adhesion, like lignified cell wall of plant and water. And finally, you can say transpiration pool means due to the loss of water, 20 atmosphere is gap is generated in the stomata, which stomata withdraw it from the leaf. So this 20 atmosphere gap always remain in this. So this is called transpiration pool. Thank you so much for watching this video. Have a good day.